व्हाट्सअप गाइज, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ जुनेद अली और आप देख रहे हैं जुनेद अली ऑफिशियल। ज़रा नम हो तो बड़ी जरखेज है ये ज़मीन। और सलाहुद्दीन जोनी मेड द प्लेन इन द बांग्लादेश, और बांग्लादेश के नौजवान ने बहुत मेहनत के साथ एक ड्रोन प्लेन बना दिया। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और इस तरह के नौजवान जब आपकी कंट्री में मौजूद हों तो आपकी कंट्री क्यों ना ग्रो करे। आप यही टेक्नोलॉजी को अपनाते हुए अपनी कंट्री के अंदर प्लेन बना सकते हैं, अपनी कंट्री के अंदर ड्रोन बना सकते हैं। यही टेक्नोलॉजी, यही नौजवानों की टेक्नोलॉजी के साथ, और अपने नौजवानों को एक मौका दें ताकि वो अपने मुल्क के लिए कुछ कर सकें, अपने मुल्क की खुशहाली के लिए कुछ कर सकें, अपने मुल्क के नाम के लिए कुछ कर सकें। तो आज इसी में से एक बहुत ही बड़ा नाम जिन्होंने अपने मुल्क का नाम रोशन किया और बहुत ही होनहार टैलेंटेड लड़के से मिलवाने जा रहे हैं। सलाहुद्दीन जोनी मेड द प्लेन इन द बांग्लादेश। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 गो। बीडी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। अस्सलाम वालेकुम प्रिय व्यूअर्स, चले आसलाम आबारो नित्य नतून अपडेट खबर निये। বিজ্ঞান মনস্ক প্রজন্মের স্বপ্ন কল্পনাকেও হার মানিয়েছে বহুবার। আকাশে পাখা মেলার স্বপ্ন হয়তো দেখেন অনেকেই, কিন্তু বাস্তবতা পূরণে পরিশ্রমী মানুষের সংখ্যা পৃথিবীতে খুবই কম। তবে দেশেই নানা ক্ষেত্রে এসেছে সাফল্য, তেমনিভাবে প্রত্যন্ত অঞ্চলের জনির স্বপ্ন উড়ল এবার আকাশে। বিস্তারিত আরও জানিয়ে দিব রিপোর্টে। প্রাথমিক পর্যায়ে ড্রোন প্রযুক্তি ব্যবহার করে এবার বঙ্গবন্ধু শেখ মুজিবুর রহমান বিজ্ঞান ও প্রযুক্তি বিশ্ববিদ্যালয়ের দ্বিতীয় বর্ষের শিক্ষার্থী মোহাম্মদ সালাউদ্দিন জনি, তিনি নিজ উদ্যোগেই তৈরি করেছেন পরীক্ষামূলক বিমান। পরীক্ষামূলক এই ড্রোনটি 50 কিলোমিটার গতিতে 20 মিনিট আকাশে ওড়ার সক্ষমতা রাখে। পরীক্ষামূলক এই ড্রোনটি 5 কিলোমিটার গতিতে 20 মিনিট আকাশে ওড়ার সক্ষমতা রাখে। ঠাকুরগাঁও জেলার রানীশংকৈল উপজেলার বলিদ্দানার মতো প্রত্যন্ত গ্রামের কৃষিজীবী পরিবারের সন্তান মোহাম্মদ সালাউদ্দিন জনি, তার এই বিমানের মডেল নজর কেড়েছে দেশের নানা প্রান্তের মানুষের। জনির স্বপ্নময় চোখ এখন দেশের ড্রোন প্রযুক্তির উন্নয়নের পাশাপাশি মনুষ্যবিহীন বিমান তৈরির স্বপ্ন দেখেন তিনি। তার এই ক্ষুদ্র প্রচেষ্টাকে বড় রূপ দিতে সংগঠিত করেছেন অনেককেই। সেই প্রচেষ্টার অংশ হিসেবেই 2 সিটের একটি বিমান তৈরি করছেন বলে তিনি জানিয়েছেন। স্বপ্ন দেখেন তাতে উড়ে বেড়ানোর, ইতিমধ্যেই তারা কাজ শুরু করে দিয়েছেন। সালাউদ্দিন জনি জানিয়েছেন বিমান নিয়ে আগ্রহ ছোটবেলা থেকেই। কোথাও বিমান দেখলে, কোনো সংবাদ বা ছবিতে দেখলে তা বিশ্লেষণ করার চেষ্টা করতাম। ইচ্ছে ছিল বিমান প্রকৌশল বা পাইলট হওয়ার, কিন্তু দরিদ্র পরিবারের পক্ষে দেশের বাইরে যেয়ে সে স্বপ্ন পূরণ করা সম্ভব হয়নি। বিজ্ঞান ভিত্তিক এ চর্চায় প্রাতিষ্ঠানিক সহযোগিতা তো দূরের কথা, বরং বাধা এসেছে পদে পদে। এজন্য বিশ্ববিদ্যালয় প্রশাসনেরও নিন্দা করেন তিনি। তিনি জানিয়েছেন বিশ্ববিদ্যালয়ের উচিত বিজ্ঞান ভিত্তিক গবেষণায় উৎসাহ দেওয়া, এতে বিশ্ববিদ্যালয়ের পাশাপাশি দেশেরও সুনাম বাড়বে। কৃষি বিজ্ঞানের ছাত্র জনির স্বপ্ন শুধু বিলাসবহুল যান নয়, বরং তিনি ড্রোন প্রযুক্তি ব্যবহার করে কৃষিতে আনতে চান বিপ্লব। তিনি জানিয়েছেন কীটনাশক ছেটানো যাবে, মনিটরিং করা যাবে, এমনকি কৃষি রোগ শনাক্ত করা সহজ হয়ে যাবে এ ড্রোনের মাধ্যমে। জনির মতো তরুণদের উদ্যোগ অর্থের অভাবে যেন আর মুখ থুবড়ে না পড়ে, সেই স্বপ্ন দূরে নয়। যখন দেশের প্রযুক্তি তৈরি হবে বাংলাদেশের নিজস্ব বিমান, জনির ভাষায় উন্নত বিশ্বের কাছে যেটি হবে বাংলাদেশ বিমান বা বাংলাদেশের একটি ব্র্যান্ড, এ স্বপ্ন বাস্তবায়নে প্রয়োজন প্রাতিষ্ঠানিক ও সরকারি সহযোগিতা। तो जी ये थी न्यूज़। और दुनिया जहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी के साथ ये चीज़ बनाने के लिए जुड़ी हुई है, तो वहीं एक नौजवान जिसके पास कोई भी सपोर्ट हासिल नहीं है, ना गवर्नमेंट की, ना आर्मी की, ना इंटेलिजेंट की, वो अपने बलबोते पे इस तरह के अगर कुछ चीज़ बना लेता है तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है बांग्लादेश के लिए। और मैं तो समझता हूँ ऐसे टैलेंट को आपको संभाल के रखना चाहिए और इनसे अच्छे काम लेने चाहिए। आप इनसे अपनी कंट्री के लिए ड्रोन बनवाएं, इनसे बड़ी बड़ी चीजें बनवाएं। जो नाकाम होगा एक दफा, दो दफा, तीन दफा, और आखिर पे वो जरूर कामयाब हो जाएगा एक बड़ी चीज बनाने में, जो आपका ब्रांड बन सकती है, जो आपका नाम बन सकती है दुनिया के अंदर। बहुत बड़े बड़े साइंसदान, बहुत बड़े बड़े वैज्ञानिक, बहुत बड़े बड़े जो इंजीनियर है इसके ऊपर, प्रोजेक्टों के ऊपर काम करते हैं, आए दिन नई नई खोज लगाते हैं, नई नई चीज़ बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाते। तो इस तरह से एक नौजवान का जिसके पास कोई सपोर्ट नहीं है, जिसके पास कोई हुनर, इससे बड़ा कोई हुनर
ऑनर हो नहीं सकता कि वो एक अपने बलबोते पे एक छोटा सा ड्रोन बना ले और वो भी रिमोट कंट्रोल और उसको उड़ा भी ले, फ्लाई भी कर ले, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी। और इस नौजवान की ये हिम्मत देख के हमें भी हिम्मत करनी चाहिए और अपने मुल्क के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। हमें ऐसे नौजवानों को सपोर्ट करना चाहिए जिनके पास ऐसा टैलेंट मौजूद है, जो मुल्क के लिए कुछ कर सकते हैं। हमें चाहिए इनको सपोर्ट हासिल दें, इनको सपोर्ट दे के कुछ ना कुछ मुल्क के लिए ऐसी चीज़ बनवा लें जो मुल्क के लिए भी इज्जत का बास बने और मुल्क के लिए भी ब्रांड बन जाए। तो ये था आज का नौजवान और नौजवान की मेहनत। आपको ये वीडियो कैसी लगी है ज़रूर कमेंट करके हमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया।